नमस्कार दोस्तों, हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम प्रतिष्ठित आयुर्वेदिक कंपनियों द्वारा निर्मित आयुर्वेदिक क्लासिकल एवं पेटेंट आयुर्वेदिक दवाइयों जैसे चूर्ण, बटी, आसाब, अरिष्ट, घृत, तेल, अवलेह पाक, लौह गुग्गुलू, मरहम आदि की जानकारी विस्तार पूर्वक देते हैं एवं इसके गुण धर्मों के बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें एवं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा कर रहे हैं लवंगादी वटी के बारे में। लवंगादी वटी खांसी का दौरा रोकने के लिए काफ़ी उपयोगी औषधि है। यदि आप गीतकार हैं या वक्ता हैं या आपको काफ़ी ज़्यादा बोलना पड़ता हो जिससे गले पर जोर पड़ता है, इसके कारण स्वर भंग हो जाता है, तो लवंगादी वटी आपके गले की आवाज़ को दुरुस्त रखने के लिए अत्यंत लाभकारी है। इसके सेवन से गला सुरीला हो जाता है। कफ न निकलना, पुरानी खांसी, अधिक देर तक खांसने पर जरा सा पीला कफ का टुकड़ा निकल जाता हो, छाती में दर्द हो, सिर में दर्द हो, ऐसी हालत में लवंगादी वटी की दो गोली दिन भर में 4-5 बार मुंह में रखकर चूसने से कफ निकल जाता है और सांस लेने की नली साफ हो जाती है एवं खांसी बंद हो जाती है। लवंगादी वटी में लौंग, पीपल, बहेड़े के छिलके, शकरनिगार, अनार का सूखा छिलका, दालचीनी, खैरसार, कपूर, सुहागे की खील आदि से यह लवंगादी वटी बनाई जाती है। लवंगादी वटी वैद्यनाथ, पतंजलि, डाबर, दिव्य, सिद्धिश्री आदि कंपनियों द्वारा निर्मित की जाती है, जो कि आप किसी भी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन वेबसाइट से मंगा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।